आवाज़ है जिसे ये कपड़ों से नहीं पहचान सकते। ये चेहरे ढूंढते हैं हम में, पर हम आवाज़ है जिसे ये चेहरों से नहीं पहचान सकते। हम आवाज़ है जो कड़कती ठंड में इनके मंसूबों के असंवैधानिक बिल को जलाकर उसकी तपिश से तपती है। हम आवाज़ है जो आज़ाद देश में आज़ादी, लोकतांत्रिक देश में लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्ष देश में धर्मनिरपेक्षता मानते हैं। हम आवाज़ है जिसे ये शरीर की भांति लाठियों से तोड़ नहीं सकते। हिंसा की चाह के कीचड़ में कमल के साथ खुद के डूब जाने का डर लाजमी है। अमित शाह जी ने बयान दिया था। अच्छा, आप लोग मीडिया पर ध्यान दीजिए, क्योंकि मैं मीडिया की एक छात्रा हूँ तो मैं आपको बता सकती हूँ कि मीडिया काम कैसे करता है। आप मोदी जी बोलते हैं, अमित शाह जी बोलते हैं, योगी जी बोलते हैं, बाकी किसी नेता के पीछे जी नहीं लगता। जो भी ये सुनते हैं तो ये जी लगाना बंद कर दीजिए, है ना। मुश्किल है क्योंकि हमारी भी आदत पड़ चुकी है, पर ये जी लगाना बंद कर दीजिए। तो ये कहना चाहूँगी कि हिंसा की चाह के कीचड़ में कमल के साथ खुद के डूब जाने का डर लाजमी है। गांधी की धरती पर उठने वाली आवाज़ों का जोर उठने वाले हाथों से ज़्यादा होना स्वाभाविक है। ये कागज, कलम और कला से कांपती सरकार है। ये कागज, कलम और कला से कांपती सरकार है जो बंदूक और लाठी थाम कर भी लाचार है। ये कागज, कलम और कला से कांपती सरकार है जो बंदूक और लाठी थाम कर भी लाचार है। ये ढूंढते हैं चेहरा हम में, पर हम आवाज़ है जिसे ये कपड़े देखकर नहीं पहचान सकते। इन्हें पसंद नहीं जब इन अनपढ़ों से कोई नारी सवाल करती है। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, फिर बेटी को डंडे मारेंगे। कोई बेटी समर्थन में आ जाए तो उसकी मूवी बाइकआउट की जाएगी। स्वरा भास्कर को इतनी गालियाँ दी जाएंगी, आपको रेप के, आपको मार देने के इतने डेथ थ्रेट दिए जाएंगे और ये सोचेंगे कि ये हम डर जाएंगे। तो ये इनकी भूल है। इन्हें पसंद नहीं जब इन अनपढ़ों से कोई नारी सवाल करती है। हमारी आंखों का आक्रोश, निडरता और आवाज़ की बुलंदियां इन्हें खलती हैं। तभी शायद अब महिलाओं पर भी लाठी चलती है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। इतने आप किससे सुन सकते हैं कि महिलाओं पर भी लाठी चलाई जा रही है। ये इनकी ताकत नहीं, ये इनका डर दिखाता है कि इनमें हिम्मत नहीं, ये हिजाब का, ये साड़ी का भी सामना कर पाए। इनमें हिम्मत नहीं कि ये चूड़ियों का सामना कर पाए। ये इनका डर। आखिरी में ये बोलना चाहूँगी कि इनके हिंदुत्व के अंगोछे के सामने हमने संविधान का लिबास पहन रखा है। इनके हिंदुत्व के अंगोछे के सामने हमने संविधान का लिबास पहन रखा है, जिसका रंग, रूप और स्वभाव समान है। जिसका रंग, रूप और स्वभाव समान है और ये अब भी चेहरा ढूंढते हैं हम में